ये बिल्कुल मेरे बर्थडे के केक जैसा है सेम। तुमने मुझे आई लव यू नहीं बोला। ओह माय गॉड, आई लव यू नहीं बोला। आई लव यू के बच्चे सुनेगी नहीं ना ये गर्मा गर्म आलू बड़ी मम्मी ने बनाए एंड ये मैंने फोड़ दिया है, इसमें केचप डालेंगे। गर्मा था नहीं तो ये वाला केचप ले लिया एंड दिस निकल चुके हैं। कहाँ जा रहे हैं डिसाइड नहीं है अभी कोई डिसाइड नहीं है, रास्ते में जाके बताएंगे। बहुत सर्दी लग रही है आज तो। शॉर्टकट रास्ते से जा रहे हैं हम, जल्दी पहुँच जाएंगे। इसमें मास्क को अभी लगाऊंगी। 100 रुपये की बात हुई है ना, वही अड्डा है हमारा, उधर ही मिलेंगे सब लोग। नाक में गंगाजल बन रहा है बिना फेटे दही। पता नहीं कहाँ गई, दिख भी नहीं रही है। शीला मित्रों का इंतजार करते हैं, वेट कर रहे हैं, पता नहीं कब आई। इतनी लेट 2 घंटे की खड़ी है। देखो सकल भी दुकानें लगी है जी। कहाँ पे बैठी है क्या? एक लंगे लो जहाँ तो मिलना नहीं है। पीछे वाला तू भी केक लेगी, तू भी लेती। एक जना ले लो ना कि एक लेते 2 जने काटते। ये 30। अरे यार ऐसे ले ले तो बेकरी वाले टीडू वाला अच्छा ना रहा को मना फिर पहले गॉड हैप्पी। संक्रांत पर केक तो फटता है और जन्म आपका जब होगा जब तो फटेगा। मेरा खुद नहीं पता आज मैं अपने स्कूल में चॉकलेट उड़वा न्यू ईयर गिफ्ट। जा रहे हम केक लेने क्योंकि दीदी का बर्थडे था। दीदी का बर्थडे है, सरप्राइज दे रहे हैं। सरप्राइज का भांडा हो चुका है क्योंकि उनको पता है। मतलब जी सही है ना जी, अच्छा लग रहा है। ये बिल्कुल मेरे बर्थडे के केक जैसा है सेम। जाम लगा हुआ है पूरी रास्ता, पता नहीं कितनी देर तक। लुक एट दिस, दिख भी नहीं रहा। उसने आधी रास्ते पे उतार दिया, कह रहा है पता पता जाओ तुम वहाँ तक। ये है यहाँ तक जा रहे हैं। यहाँ तक आते आते चक्कर आ रहे। वहाँ तक जाना है सीधे ऊपर। भीड़ ही देख रही हूँ। जा रहे हैं माता की जगराती में। देखो दादा आज के दिन इतनी महंगा भीड़ पड़ेगी। अभी तो और ऊपर जाना है बहुत, इसी में हालत टाइट हो गई है।
लग रहा है वहाँ पे। मक्खी लग रही है सब लोग, मक्खी। और वो चैटिंग वगैरह चलती है ना। थक गए यार यहीं तक। आ गई मंजिल पे, बड़ी बहुत सुकून मिल रहा है, मंजिल पर आ चुके हैं। डिसीजन लिया है कि यहाँ पे केक कटिंग करेंगे इधर। अब देखते हैं। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। पहली से नागिन निकाली, मुन्ना पे डोला अलग ला रहा है हमारा केक। कैसा लग रहा है आपको? आपका बर्थडे है तो अच्छा, तो मतलब आप चल गई हो तो कोई नहीं आया, बस हालत खराब हो गई और कुछ नहीं। अब डिसाइड करें केक किधर काटे, कौन सी क्रीम कुछ ऐसी हो गई इसी की तैसी कर दी है हमने इसकी हालत। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे डियर दीदी, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू। चॉकलेट है जी। सबर करो। बढ़िया लगता है। छोड़ा नहीं ज्यादा कर दो, बर्थडे आज। क्या इसका सुनेगी? नहीं सुनेगी, नहीं ना सुनेगी। मैं काट दूं और करते चली। आए तो बाहर ले चलो, तो बोलो सायो सायो दे दो, ऐसा नहीं पड़ेगा। तो चल रहा है इनका फोटोशूट इतनी भीड़ में। देख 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 देख। Oh my God। जाना पड़ेगा जल्दी जल्दी करते। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। चलने में पापड़ मिल गए, उतरने में तो मजा आ रहा है क्या? आया मिला चली तो उतरने में तो मजा आ रहा है ना। और नहीं पकड़ पाई, मैं भी चली जाती। जूता स्लिप हो रहा है ना जहाँ पे। हाँ तो चली करके आगे का दिखाते हैं। सर्दी लग रही है पर बारिश पड़ रही है। यहाँ भी मेला ग्राउंड के झूले आए। कितना सुंदर लग रहा है। पेटीज की तलाश में।
फोटो शूट हो रहा है कदे कदे। Let's go. रेलगाड़ी चुप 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 चुप। अब खाएंगे आइसक्रीम। अलग ही घर पे बहुत घूम लिया, बहुत फिर लिया। बेलीची नागिन निकाली मुन्ना बे उन्हीं से ले आती है ग्रुप पे। मैं तो अम्मा जी मांगती है, मांग लेती। चलिए टूटी आएगी बिटू। देसी की मारे आंकड़ में से आग नहीं करवाए रे। कैसा लगा हमारा ब्लॉग आपको कमेंट जरूर करना। अब घर जाके मिलते हैं। सो गुरुवार जी इतनी अच्छी कही गया मोड़ा लिया खिलिया में गाने खत्म हो गई। लिया अभी नहीं भी बड़ी गाने ओह, नहीं। खा गया नहीं आई अभी मम्मी ने रुको जरा सबर करो। ये पूड़ियाँ ये सिर्फ मैंने बनाई है और बाकी सब कुछ मम्मी ने बनाया है और मंगोड़ा दीदी ने बनाया है। Wow. तो ये सब्जी मस्त ऐसी का मन था, मतलब ड्राई ड्राई सी। मैं कौन जो भी सिक बुआ बकैया बोली मैं बुआ कर लो लग रही है। तो तू चल रेडी चल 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 रेडी। आपको मेरा ब्लॉग कमेंट करके जरूर बताना, लाइक से जरूर करना। बाय बाय। तब कर लो। मम्मी ने मंगोड़ी बनाई निकल आई बनाई ना हमारे